इसको निकाल, नीचे वाला थोड़ी ये, अरे नीचे वाला निकाल ना, ये नीचे वाला थोड़ी ना निकलेगा, जो नहीं निकलेगा वो तो उसमें ना फ्लैप हो गया लग रही बात। इसलिए इसमें ऐसे चिपका देते हैं, तो ऐसे तो खोलना तो पड़ेगा ना। हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशन टू मिस्टर आदित्य सत्यान। ले फोटो खिंचवाना है ऐसे। तो उसको अपने उसके अंदर डाल, उसके अंदर ये इसमें डाल, उसको मैं कल दूँ, कल ही देना इसके अंदर। अनबॉक्सिंग बॉक्सिंग है उसको अंदर। बैटरी कैमरे का सब है। देखिए ये क्या है, बैटरी चार्जर केबल। हाँ, और ये बैटरी चार्जर, ये USB केबल। ये क्या है? टाइप ही सर है पता नहीं क्या है।